प्राचीन भारत के आदिवासी लोग अपराधी को ऐसी सजा देते थे। इस सजा में अपराधी को 2 खोखले लकड़ी के तनों के बीच बांध दिया जाता था, जिसमें उसका सिर, हाथ और पैर बाहर होते थे, जबकि बाकी शरीर लकड़ी से चिपका रहता था। फिर उसे जबरदस्ती बहुत सारा दूध और शहद पिलाया जाता था, जिससे उसे तेज दस्त, डायरिया हो जाता था। इसके बाद उसके पूरे शरीर, चेहरे और सभी खुले हिस्सों पर और ज्यादा दूध और शहद लगा दिया जाता था। इसके बाद उसे किसी गंदे तालाब या नदी में छोड़ दिया जाता था। दस्त और शरीर पर लगे दूध शहद की वजह से जल्द ही मक्खियां, मच्छर और अन्य कीड़े उसके शरीर पर जमा हो जाते थे। ये कीड़े उसे काटते और उसकी त्वचा पर अंडे देते, जिससे उसे भयानक दर्द और इन्फेक्शन